अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। ये मेरे पास एक iPhone 6s है और ये कोई भी ऑडियो प्ले करें तो ये हैंग हो जाता है। जैसे मैंने इसके वॉल्यूम को छेड़ा और आपने देखा ये हैंग हो गया और इसकी कोई ऑडियो भी प्ले नहीं हो रही। यूट्यूब वगैरह चलाएं तो वो भी ठीक नहीं होता है। तो इस वीडियो में हम ये बताने की कोशिश करेंगे कि इस सेट को कैसे ठीक किया जाता है। इस मसले में बेसिकली ये सेट जो है किसी और शॉप से हो के आया है और इसे खोल के चेक करते हैं। वीडियो को मैंने ज़रा फास्ट कर दिया ताकि आपका टाइम बच सके। बैकग्राउंड में मेरा फ़ोन भी बज रहा है और देखने से मालूम होता है किसी ने इसकी यूट्यूब वगैरह चेंज की है। चार्जिंग की इशू में और इसकी जो ऑडियो एम्पलीफायर है वो जो है उसमें कोई मिसमैनेजमेंट हुई है, तो उसे रिवॉल्व करके हम वापस लगाएंगे और मुझे उम्मीद है ये सेट हो जाएगा इंशाल्लाह। मेरे ब्लोअर का हीट है 360 डिग्री सेंटीग्रेड और ब्लोअर की स्पीड है वो 20-25 और जो मेरा ब्लोअर है क्विक का है 861DW। हर तरफ से इसको हीट देनी है और ट्विज़र के साथ थोड़ा सा हिला के आईसी को देख लेना है कि जो लेड है सोल्डरिंग है वो मेल्ट हो गई है या नहीं। तो मैं चेक कर रहा हूँ और आप वीडियो में भी देख सकते हैं। तसल्ली के साथ, कोई जल्दी नहीं। और ये आईसी बाहर आ गई है, अभी हम इसे रिवॉल्व करेंगे। और ये आईसी भी रिवॉल्व हो गई है। स्टेंसिल से निकाल लेते हैं, इसको थोड़ा सा साफ़ करके हीट देते हैं। बॉल क्लियर हुए, अब इसको वापस से हम लगाएंगे उसी हीट के साथ जो मैंने बताई थी आपको। और आईसी को अच्छी तरह पोजीशन कर लेना है ध्यान के साथ। अभी हर तरफ से इसे हीट देंगे ताकि आईसी अपनी जगह पर बैठ जाए और ट्विज़र के साथ हल्का सा इसको हिला लेना है ताकि उससे हमें महसूस होगा कि आईसी लग गई है। जूम आउट किया वीडियो को, हल्का सा जूम किया था। सेट को फिट करके चेक करते हैं। जो उम्मीद है सेट हो गया होगा। सेट बूटअप हो रहा है, बूटअप हो गया। अब इसे चेक करते हैं कोई भी ऑडियो चला के। देखिए आपने इसकी आवाज़ सुनी, हमारा सेट हो गया है। थैंक्स फॉर वाचिंग, बहुत बहुत शुक्रिया। और इसी तरह की अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल का आइकन दबाना ना भूलिए। जज़ाकुमुल्लाह खैरन।